आपका क्या नाम है? मेरा नाम रीमा बादला हुआ। आप कहाँ से हैं? मैं कांटे टोली रांची से। आपको क्या प्रॉब्लम था? एक्चुअली मुझे अस्थमा था। अस्थमा के जैसा मेरे में लक्षण था। मुझे ब्रीदिंग में प्रॉब्लम होता था। उसके साथ और क्या प्रॉब्लम था? उसके साथ मुझे सफोकेशन वगैरह और थोड़ा हमेशा ब्रीदिंग में ही मेन प्रॉब्लम तो ब्रीदिंग ही था। ये प्रॉब्लम कब से था? एक्चुअली ये 5-10 सालों से था मुझे। डॉक्टर राजीव क्लिनिक पे आपका ट्रीटमेंट कब से चल रहा है? ये एक्चुअली 2019 लास्ट मैंने चेकअप कराया था और उसके बाद फिर मैंने 3 मंथ मेडिसिन लिया और उसका रिजल्ट एक्चुअली मुझे अच्छा हुआ। अभी आप कैसी हैं? अभी मैं ठीक हूँ। मुझे ब्रीदिंग का प्रॉब्लम मेरा जो था वो कम्प्लीटली ख़त्म हो गया है। डॉक्टर राजीव क्लिनिक के बारे में आपका क्या कहना है? एक्चुअली बेस्ट है बिकॉज मैंने और जगह भी चेकअप कराया लेकिन कहीं से कुछ कंक्लूजन निकला नहीं। लेकिन मैंने जब डॉक्टर राजीव से मैंने चेकअप कराया, मेडिसिन उनका एक्चुअली काफ़ी असरदार है और काफ़ी असर किया और ठीक किया मुझे। होम्योपैथी के बारे में आपका क्या कहना है? होम्योपैथिक बेस्ट है एक्चुअली। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है बेसिकली। और एलोपैथिक में थोड़ा प्रॉब्लम होता है कि तो कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं बीमारी शुरू हो जाता है, इसलिए होम्योपैथिक एक्चुअली मुझे बेस्ट लगता है। थैंक यू मैम।